ज्यादा ताखीर न करते हुए एक मतले और एक शेर से अपनी बात शुरू करती हूँ। आप लोगों का साथ चाहूंगी। जब हम उससे मिलकर आया करते थे, मतला देखिए कि जब हम उससे मिलकर आया करते थे, सारा दिन साहिर को गाया करते थे, सारा दिन साहिर को गाया करते थे, हम मिलकर सैलाब बनाते थे पहले, हम मिलकर सैलाब बनाते थे पहले, फिर हम दोनों नाव बनाया करते थे। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। हम मिलकर सैलाब बनाते थे पहले, फिर हम दोनों नाव बनाया करते थे। ये गजल के कुछ अशआर और देखें कि वही तेवर, वही तेवर वही लहजा अभी तक, वही तेवर वही लहजा अभी तक, मेरा कातिल नहीं बदला अभी तक, वही तेवर वही लहजा अभी तक, मेरा कातिल नहीं बदला अभी तक। और शेर देखें कि निगाहों में वही जादू है कायम, निगाहों में वही जादू है कायम, हमें है जान का खतरा अभी तक, हमें है जान का खतरा अभी तक। बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। सर से दाद मिल रही है, मुझे लग रहा है इट्स लाइक अ ड्रीम कम ट्रू। बहुत शुक्रिया। निगाहों में वही जादू है कायम, हमें है जान का खतरा अभी तक। और शेर देखें कि हमारे बीच में शिकवे गिले हैं, हमारे बीच में शिकवे गिले हैं, ये रिश्ता है तभी गहरा अभी तक, ये रिश्ता है तभी गहरा अभी तक। बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। हमारे बीच में शिकवे गिले हैं, ये रिश्ता है तभी गहरा अभी तक। तुम्हें उड़ना मुबारक हो फलक पर, तुम्हें उड़ना मुबारक हो फलक पर, जमीन से है मेरा रिश्ता अभी तक। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। एक गज़ल के कुछ अशआर और देखें कि यादों के फूलदान में कुछ भी नहीं बचा, यादों के फूलदान में कुछ भी नहीं बचा, यानी के दरमियान में कुछ भी नहीं बचा। बहुत शुक्रिया। यादों के फूलदान में कुछ भी नहीं बचा, यानी के दरमियान में कुछ भी नहीं बचा। यानी के दरमियान में कुछ भी नहीं बचा, किरदार सब के सब बड़े चैनो सुकून से हैं, किरदार सब के सब बड़े चैनो सुकून से हैं, लगता है दास्तान में कुछ भी नहीं बचा। बहुत शुक्रिया। किरदार सब के सब बड़े चैनो सुकून से हैं, लगता है दास्तान में कुछ भी नहीं बचा, रिश्ते को खींचने लगे थे इश्क और अना, रिश्ते को खींचने लगे थे इश्क और अना, दोनों की खींचतान में कुछ भी नहीं बचा, दोनों की खींचतान में कुछ भी नहीं बचा। और एक गजल के कुछ अशआर और देखें। समंदर तूने ऐसा क्या किया है, समंदर तूने ऐसा क्या किया है, नदी तक ने किनारा कर लिया है, समंदर तूने ऐसा क्या किया है, नदी तक ने किनारा कर लिया है, तेरा सब हाल पहुंचाता है मुझ तक, तेरा सब हाल पहुंचाता है मुझ तक, ये मौसम है या कोई डाकिया है, तेरा सब हाल पहुंचाता है मुझ तक, ये मौसम है या कोई डाकिया है। और अगला शेर देखें कि मुसव्विर, मुसव्विर कहते हैं चित्रकार को, पेंटर को। मुसव्विर उसकी धुन में गुम था इतना, मुसव्विर उसकी धुन में गुम था इतना, कि पेड़ों को गुलाबी कर दिया है, मुसव्विर उसकी धुन में गुम था इतना, कि पेड़ों को गुलाबी कर दिया है। एक गजल के कुछ अशआर और देखें कि जब दिखाई दे रहा था खुदकुशी का रास्ता,
जब दिखाई दे रहा था खुदकुशी का रास्ता, तब अचानक ही मिला ये शायरी का रास्ता, तब अचानक ही मिला ये शायरी का रास्ता, और धीरे धीरे ये हमारी भी समझ में आ गया, धीरे धीरे ये हमारी भी समझ में आ गया, किस लिए चुनता है कोई खामोशी का रास्ता, धीरे धीरे ये हमारी भी समझ में आ गया, किस लिए चुनता है कोई खामोशी का रास्ता। और एक शेर कहती हूँ, उम्मीद करती हूँ आप लोग उससे जुड़ेंगे, काश काश हम महसूस करते दुख उन आँखों का कभी, काश हम महसूस करते दुख उन आँखों का कभी, देखती रहती हैं जो हर पल किसी का रास्ता। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। कुछ अशार और देखें। मुझे मतलब हुआ कि मुझे अफसोस बस इस बात का था, मुझे अफसोस बस इस बात का था, जिसे होना था शर्मिंदा खफा था, मुझे अफसोस बस इस बात का था, जिसे होना था शर्मिंदा खफा था। बहुत बहुत शुक्रिया सर, बहुत शुक्रिया। ये अंदेशा तो मुझको हो चुका था, ये अंदेशा तो मुझको हो चुका था, बिछड़ना ही मगर क्या रास्ता था, ये अंदेशा तो मुझको हो चुका था, बिछड़ना ही मगर क्या रास्ता था। और एक शेर कहती हूँ बतौर खास, आप लोगों का तवज्जो चाहती हूँ। बहुत खामोश था जाने से पहले, बहुत खामोश था जाने से पहले, न जाने क्या बताना चाहता था, बहुत खामोश था जाने से पहले, न जाने क्या बताना चाहता था। बहुत शुक्रिया। एक बात यही शुक्र मनाने के लिए है, एक बात यही शुक्र मनाने के लिए है, अब पास नहीं कुछ भी गवाने के लिए है, अब पास नहीं कुछ भी गवाने के लिए है, और उसको ये सहूलत है कि जब चाहे वो रूठे। चांदी दी सुनिएगा, उसको ये सहूलत है कि वो जब उसको ये सहूलत है कि जब चाहे वो रूठे, वो जानता है कोई मनाने के लिए है, वो जानता है कोई मनाने के लिए है। और बस एक गज़ल के कुछ अशार और, उसके बाद मैं अपनी जगह लेती हूँ क्योंकि हमारे सीनियर्स हैं यहाँ पे, वो लोग आपको सुनाएंगे। एक गज़ल के कुछ अशार और देख लीजिए कि मतलब यूँ हुआ कि मिलना हमारा कम हुआ फिर बात कम हुई, मिलना हमारा कम हुआ फिर बात कम हुई, किश्तों में मुझ गरीब की खैरात कम हुई। मिलना हमारा कम हुआ फिर बात कम हुई, किश्तों में मुझ गरीब की खैरात कम हुई। और शेर देखें कि यूं ही ना हम उदास हुए एक रोज में, यूं ही ना हम उदास हुए एक रोज में, आमद तुम्हारे ख्वाब की हर रात कम हुई, यूं ही ना हम उदास हुए एक रोज में, आमद तुम्हारे ख्वाब की हर रात कम हुई। और ये शेर देखें कि जिस दिन से खुद को भीड़ का हिस्सा बना लिया, जिस दिन से खुद को भीड़ का हिस्सा बना लिया, उस दिन से मेरी खुद से मुलाकात कम हुई। बहुत शुक्रिया। जिस दिन से खुद को भीड़ का हिस्सा बना लिया, उस दिन से मेरी खुद से मुलाकात कम हुई। और आखिरी शेर पढ़ती हूँ कि एक आरजू की बेल लगाई थी इस बरस, एक आरजू की बेल लगाई थी इस बरस, और इस बरस ही जाने क्यों बरसात कम हुई। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया।